किसी भी फ्रिज के कंप्रेसर मोटर को बदलने के लिए सबसे पहले नया कंप्रेसर लेंगे। यहाँ पर हमने एलजी का 42 नंबर कंप्रेसर लिया। रबड़ को निकालेंगे, गैस निकलनी चाहिए जिससे पता चलेगा लीकेज नहीं है। कंप्रेसर के नीचे पिन को निकाल लेंगे, पुराना कंप्रेसर उठाएंगे, नया कंप्रेसर वहां पर लगा देंगे बिल्कुल सेम जगह पर। रबड़ वही रहने देंगे, ऊपर से लॉक लगाएंगे, कंप्रेसर मोटर को बिल्कुल लॉक कर देंगे चारों पिनों पर। उसके बाद डिस्चार्ज लाइन में कंडेंसर को जोड़ना है, तो यहाँ पर फ्लक्स पाउडर की जरूरत पड़ेगी। लोहा और कॉपर वेल्डिंग है, इसको अच्छी प्रकार से वेल्डिंग कर देंगे। डिस्चार्ज लाइन को वेल्डिंग करने के बाद कंडेंसर की फ्लेक्सिंग करेंगे, आउटपुट में फिल्टर लगाएंगे, एनआरबी लगाएंगे